कपालवन जंगल का राजा था, शेर बहादुर। नाम से बहादुर पर काम से पूरा आलसी। अरे ओ चीतू, आज लंच में क्या है? महाराज, आज हिरण, कल भैंसा, परसों जंगली सुअर। हर रोज मांस मांस, कुछ नया ट्राई करो यार। राजा जी, आज फलाहार ट्राई कीजिए, सेहत भी बनेगी और वजन भी घटेगा। ए बंदर, राजा हूँ मैं, कोई योग गुरु नहीं। राजा शेर सिर्फ खाने में ही नहीं, फैसलों में भी आलसी था और इसी आलस ने जंगल में बड़ी समस्या खड़ी कर दी। जहाँ आलस होता है वहाँ चालाकी जरूर जन्म लेती है, और कपालवन की सबसे चालाक थी लोमड़ी चालू देवी। राजा शेर अब कमजोर हो रहा है। अगर सही वक्त पर सही चाल चली जाए तो जंगल हमारी मुट्ठी में होगा। पर करेंगे कैसे? पंचायत बुलवाओ और डर फैला दो। अगले ही दिन जंगल की पंचायत बुलाई गई। ढोल बजा, सब जानवर इकट्ठे हुए। शांति बनाए रखो, पंचायत शुरू होती है। राजा शेर जंगल को सुरक्षित नहीं रख पा रहा, दिन में सोते हैं और रात में खर्राटे। अरे अच्छी नींद जरूरी होती है। राजा जी, कल मेरी शहद की बोरी चोरी हो गई। और मेरा केला स्टोर भी। ये सब कब हुआ? राजा पहली बार खुद को कटघरे में खड़ा महसूस कर रहा था। राजा जी, अगर हमें कोई खतरा हुआ तो कौन बचाएगा? पर शायद मैंने अपनी जिम्मेदारी भूल दी। आज राजा को पहली बार एहसास हुआ कि राजा बनना सिर्फ खाने से नहीं होता। राजा जी, हम आपसे डरते नहीं पर भरोसा करते हैं। और मैंने उस भरोसे को हल्के में लिया। अगर राजा बदलेगा तो जंगल बदलेगा। पर इस बदलाव को लोमड़ी स्वीकार नहीं करने वाली थी। अब खेल शुरू होगा, या तो शेर जाएगा या जंगल। कपालवन जंगल में माहौल बदल रहा था। राजा सोच में डूबा था, लोमड़ी चाल बुन रही थी। तभी जंगल के बाहर से आई एक इंसानी आहट। अरे सुनो, ये पाँव की आवाज जानवरों जैसी नहीं है। लगता है जंगल की सीमा पर कोई इंसान घूम रहा है, और वो खाली हाथ नहीं है। सही कह रहा है बंदर। इंसान आए तो समझो खतरा बड़ा होता है, क्योंकि वो लालच के साथ साथ हथियार भी लेकर आता है। और उसी वक्त जंगल के किनारे दिखाई दिया एक गरीब किसान। हाय भगवान, सूखा पड़ गया, खेत बर्बाद हो गए। अगर आज जंगल से लकड़ी या शिकार न मिला तो मेरे बच्चों का पेट खाली रहेगा। ये इंसान भूखा है, पर अगर इसे रोका नहीं गया तो जंगल का संतुलन बिगड़ जाएगा। राजा होने का मतलब आज मुझे सबसे मुश्किल फैसला लेना होगा। महाराज, इंसान इंसान होता है। आज ये भूखा है, कल पूरा जंगल काट देगा। अभी नहीं रोका तो बाद में पछताएंगे। राजा जी, उसके चेहरे पर डर और मजबूरी है, क्रूरता नहीं। अगर हम मदद ना करें तो हम इंसानों से अलग कैसे हुए? जंगल दो हिस्सों में बंटने लगा था, डर बनाम दया। अगर हम इंसान को दुश्मन समझेंगे तो वो भी हमें दुश्मन मानेगा, लेकिन अगर हम मदद करेंगे तो शायद जंगल और गांव दोनों बच सकते हैं। बंदर, ज्यादा ज्ञानी मत बन। आज इसे खाना देंगे, कल ये पूरे झुंड के साथ आएगा। इंसान पर भरोसा मतलब खुद का नुकसान। आज मैं आलसी राजा नहीं बनूंगा। मैं खुद किसान से बात करूंगा और देखूंगा कि क्या इंसान और जानवर साथ जी सकते हैं। अगर जंगल मेरी मदद करेगा तो मैं वादा करता हूं कि कभी नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। मेरे बच्चे भूखे हैं, दिल बुरा नहीं है। राजा का फैसला जंगल की किस्मत बदलेगा, लेकिन लोमड़ी की आंखों में कुछ और ही चल रहा था। अगर किसान राजा का दोस्त बन गया तो मेरी सारी चालें फेल हो जाएंगी। अब ऐसा खेल खेलना होगा जिसमें दोष इंसान पर आए। राजा को लगेगा मैं वफादार हूँ और किसान को लगेगा जंगल दोस्त है। बीच में मैं आग लगाऊंगी और राख से अपना फायदा उठाऊंगी। आज पहली बार लगा कि शक्ति से ज्यादा जरूरी समझ है। अगर इंसान बदला तो जंगल बचेगा, पर एक गलती और इतिहास मुझे माफ नहीं करेगा। मुझे जंगल से डर लगता था,
पर आज जानवरों की आंखों में इंसानियत दिखी। मैं मेहनत करूंगा, बस मेरे बच्चों को भूखा मत रहने देना। राजा, किसान सीधा है, पर लोमड़ी की खामोशी मुझे चुभ रही है। जहां वो ज्यादा मीठी बने, वहीं जहर पक्का होता है। और उसी रात लोमड़ी ने साजिश की पहली नींव रख दी। अरे वाह, आज जंगल में इंसान जानवर दोस्ती, लगता है कहानी बदल रही है। पर मेरी नाक कहती है कुछ गड़बड़ जरूर है। सुना है किसान कुल्हाड़ी छुपा कर लाया है। राजा को बताएं तो वो गुस्सा करेगा। बेहतर है सब चुप रहें अभी। पर उसने तो वादा किया था, अगर ये झूठ हुआ तो हम निर्दोष इंसान को फंसा देंगे। मेरा दिल डर रहा है। मैं पहले से कह रहा था, इंसान भरोसे के लायक नहीं। अगर आज नहीं रोका तो कल जंगल में सिर्फ कहानियां बचेंगी। झूठ का बीज बोया जा चुका था। अब इंतजार था किस पर शक गिरेगा। राजा, नदी किनारे टूटी डालियां और कुल्हाड़ी के निशान मिले हैं। सबूत किसान की ओर इशारा कर रहे हैं, पर सच अब भी धुंधला है। मैं कसम खाता हूं, मैंने एक पत्ता भी बिना इजाजत नहीं तोड़ा। अगर भूख अपराध है तो मैं गुनहगार हूं, पर धोखेबाज नहीं। सच और झूठ के बीच खड़ा राजा सबसे अकेला होता है। अगर मैं गलत फैसला लूं तो दोस्ती भी दुश्मनी बन जाएगी। अब समझ आया, ये निशान बहुत साफ हैं, इतने साफ कि लगते हैं जानबूझकर छोड़े गए। कहीं ये लोमड़ी का खेल तो नहीं? सबूत बोलते हैं, सच नहीं। अब देखना, राजा इंसान को चुनेगा या जंगल को। फैसले की घड़ी करीब थी। एक तरफ किसान की जिंदगी, दूसरी तरफ जंगल का भरोसा। आज जो फैसला होगा वो सिर्फ किसान का नहीं, पूरे जंगल के भविष्य का होगा। ताकत से नहीं, सच से राज करना चाहता हूं, पर सच आज बहुत चुप है। मेरे पास शब्द कम है, पर पसीने में भी सच्चाई है। अगर जंगल मुझे सजा देगा तो सह लूंगा, पर झूठ के नाम पर नहीं। राजा, अब भी सोच रहे हो? निशान, कुल्हाड़ी, नदी सब चीख चीख कर कह रहे हैं, इंसान दोषी है। कभी कभी सबूत आवाज नहीं करते, पर खामोशी बहुत कुछ कहती है। मुझे अब भी इन निशानों की कहानी अधूरी लगती है। दरबार भरा था, पर भरोसा खाली हो रहा था। दरबार इतना सीरियस क्यों है? चलो एक छोटा सा खेल खेलते हैं। अगर निशान सच हैं, तो सच डरने क्यों लगा है? खेल? इस वक्त? बंदर, मामला किसी की जिंदगी का है। इसीलिए तो। लोमड़ी बहन, आप ही बताओ, अगर किसान दोषी है तो कुल्हाड़ी उसकी झोपड़ी में क्यों नहीं? अरे, चालाक इंसान सबूत साथ क्यों रखेगा? वो तो छुपा भी सकता है। राजा, निशान नदी से झोपड़ी की ओर नहीं, झोपड़ी से नदी की ओर है। ये भागने के नहीं, फंसाने के निशान हैं। और पहली बार लोमड़ी की आंखें झपकी। लोमड़ी, तुमने कहा था जंगल की भलाई चाहती हो, फिर सच उल्टा क्यों चल रहा है? राजा, मैं तो बस सावधान कर रही थी। अगर सवाल पूछना गुनाह है तो मैं दोषी हूँ। सावधान या साजिश? क्योंकि कुल्हाड़ी कल रात तुम्हारी गुफा के पास मैंने ही देखी थी। और हाँ, तुम्हारी पूंछ पर कीचड़ भी वही है। इतना पास आकर मैं हार जाऊंगी। मुझे सजा मंजूर थी, पर सच का मरना नहीं। अगर आज सच जीता तो जंगल और इंसान दोनों बचेंगे। दरबार में सन्नाटा टूटा, पर कहानी अभी खत्म नहीं हुई। अब कोई खेल नहीं होगा, आज हर चाल खुलेगी। लोमड़ी, जंगल का कानून तुम्हारी चतुराई से बड़ा है। राजा, अगर मैं चालाक हूँ तो आप शक्तिशाली हैं, पर इतिहास गवाह है, सिर्फ ताकत से सच नहीं निकलता। सच बाहर लाने के लिए ताकत नहीं, अक्ल चाहिए, और अक्ल आज पूरी तरह जाग चुकी है। मुझे डर है कहीं फिर कोई झूठा मोड़ जंगल को गलत दिशा में न ले जाए। तूफान आने से पहले हवा अचानक बहुत शांत हो गई। ठीक है, मैं मानती हूँ निशान मैंने बनाए, पर जंगल को इंसानों से बचाने के लिए क्या मेरा डर गलत था? तो मतलब हम सबको तुमने मोहरा बनाया?
राजा, ये तो विश्वासघात है। डर अगर सच से बड़ा हो जाए तो वो सुरक्षा नहीं, विनाश बन जाता है। यही तुमसे भूल हुई। मैं दुश्मन नहीं हूं। मेरे बच्चे भी इसी धरती की हवा में सांस लेते हैं। अगर जंगल जलेगा तो मेरा घर भी जलेगा। सच सामने था, पर फैसला अब भी बाकी था। लोमड़ी, तुम्हारी सजा कैद नहीं, तुम्हें जंगल से निकाला जाता है, क्योंकि भरोसा टूट जाए तो साथ नहीं रहता। मैं हार नहीं मानी, पर शायद आज मैंने खुद को पहली बार सच में देखा। देखा राजा, जब सच जीते तो चालाकी खुद रास्ता छोड़ देती है। अब जंगल थोड़ा हल्का लगेगा। आज इंसान नहीं, सच बरी हुआ है। मैं वादा करता हूं, जंगल की हर सांस मेरी जिम्मेदारी होगी। और उसी दिन जंगल और इंसान दुश्मन नहीं, पहरेदार बने।